बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले चंद घंटों के दौरान शुरू होने वाली कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक हवा का पहला शदीद तरीन कम दबाव कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में दाखिल हो चुका है, जिसके बायस आने वाले चंद घंटों के दौरान एक मरतबा फिर से गरज चमक के शदीद तूफ़ान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तश्कील पाएंगे और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का बायस बनेंगे। ताहम आने वाले चंद घंटों के दौरान खासकर आज और आने वाली मजीद 1 से 2 रोज़ के दौरान कराची, हैदराबाद, सक्कर, नवाबशाह, ललकन, बदीन, ठट्टा, थरपड़कर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट, चाचरो, सांगड़, नवाबशाह, मोरो, नशर, फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहजादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि बारिशों के ये सिलसिले वक्फे वक्फे से आने वाले दिनों के दौरान जारी रहेंगे।